आज हम बनाने लगे हैं आलू अंडे। सो देयर आर टू वेज टू मेक इट। एक तो होता है जो भुजिया फॉर्म में होता है, बट आई लाइक टू मेक द वन जिसमें शोरबा होता है एंड इट्स वेरी शाही इन इट्स फ्लेवर। सो आई लाइक टू कॉल इट आलू अंडे द शाही वे. So you have to start up by, I use a handi because I think it just cooks food better. It's a lot more healthier than any other non-stick pan out there. So try to switch to handis. They are much healthier. और आयरन भी बहुत अच्छा होता है. So these are the two healthy options. खैर, I have started browning my onions. जब तक वो कुक हो रहे हैं I was chopping up my potatoes. So इसके लिए potatoes को you have to like cut them into like 8 pieces per potato. So that's a good idea, like a medium size potato के 8 pieces. Then I have halved my tomatoes. जब मेरे प्याज अच्छे कलर के हो गए तो मैंने टोमेटोज़ ऊपर रखे एंड देन उसको ढक के स्टीम किया. जब उसकी स्किन पील ऑफ होने लग गई आई पील्ड इट ऑफ सब टोमेटोज़ पे से और आई जस्ट ब्लेंडेड द मिक्सचर. आई हैवंट यूज्ड जिंजर गार्लिक बिकॉज एज सच नीड नहीं थी, बट अगर आपका दिल हो तो आप डाल लें. उसके अंदर मैंने थोड़ा पानी डाला एंड देन आई पॉप द पोटैटोज़ इन एंड दे आर ऑफ कुकिंग. साथ ही मैंने अंडे उबलने रख दिए. I peeled them when they were done. जब मेरे आलू नरम हो गए I added my spices which included a few garam masalas and basically salt, pepper and a little bit of paprika. यहाँ पे मेरे आलू completely done हो चुके हैं तो मैंने अपना धनिया डाल दिया. धनिया की बड़ी गेम होती है भाई, बड़ी गेम होती है. उसके बाद I added my andas and I was done. Look at this gorgeous stuffed aloo melt in your